पानी अंदर है दादा भाई को पानी दे आलू पूरी बना के देना भाई छोटी सब भूख लो नहीं ना क्या गया आलू पूरी खाएंगे यूं के क्या है दादा के पास ज्यादा यूं तो नहीं क्या है तो फिर आलू पूरी लोगों क्या लगती है कहाँ से बने पाँव नीचे ओ आओ जाओ आ जाओ ए जाओ मत जाओ मत आओ जाओ ये हम लोग बाहर नहीं बात हम लोग भी बिठा दे आया भाई दादा भाई की एक बड़ी आलू पूरी लगाओ मेरे कहीं जाओ वहाँ यहाँ खड़ी खड़े वही जाना वही जाना इसको काम कर बावड़ा पकड़ने पाकर तो बावड़ा पकड़ के काट दिया मारो तुमको जहाँ मानना है तो फोन मारो